हेलो मिस्टर अंकित। अंकित जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी बनाया है। अगर शायरी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस शायरी को। कि नज़रें मिले तो प्यार हो जाता है, पलके उठे तो इजहार हो जाता है। गौर कीजिएगा कि नज़रें मिले तो प्यार हो जाता है, पलके उठे तो इजहार हो जाता है। न जाने क्या कशिश है चाहत में कि कोई अनजाना भी हमारी ज़िंदगी का दीदार हो जाता है। मिस यू अंकित जी। अगर शायरी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। थैंक यू।